नमस्कार, एसलीपीएस वेलनेस प्राइवेट लिमिटेड एक डिस्ट्रीब्यूटर। और आज एक मैं ऐसा रिजल्ट बताने जा रहा हूं जो करीबन 8 साल से एक श्वास की प्रॉब्लम थी, लेकिन आज हमारी एसलीपीएस वेलनेस प्राइवेट लिमिटेड की ये प्रोडक्ट यूज करने के बाद एकदम स्वस्थ है। जो प्रॉब्लम थी पिछले 8 साल से बिल्कुल आज स्वस्थ है। तो चलो जो प्रॉब्लम थी उनसे ही हम बात करते हैं। तो बाजी कहाँ नाम आप लोग? जैताराम जी। आप लोग बालदा सिरी। तो बाजी आपको क्या प्रॉब्लम थी? क्या प्रॉब्लम थी आपने? हमारे सेवा थी। कितना साल हो? 8 साल। 8 साल। हाँ। लेकिन हमें की करें? अरे आराम है। बार भरे बीजी कटा हॉस्पिटल में दवाई बीजी ली थी। नीति बना पहला ली थी। बनो कोई आराम? बनो आराम तक तो बनो पता बात सास बेवट को। लेकिन हमें अरे दवाई थी आराम। आराम। आपने कई की दवाई ली थी? दवाई तो बताओ। ये एक एसलीपीएस का इम्यूनोडॉग, थंडर ब्लास्ट और कपडॉग और साथ में एक पंच तुलसी ली थी और उनकी वजह से आज इनको बिल्कुल एकदम स्वस्थ है और ठीक है। तो आज आप इस दवाई के बारे में आप लोगों को क्या कहना चाहोगे? और दवाई के बारे में आप लोगों ने क्या कहवा मोगो? दवाई लेनी आराम। हाँ आराम कहना। दवाई के बारे में आप लोगों ने क्या कहवा मोगो? मतलब आ दवाई लोगों ने लेनी चाहिए या नहीं लेनी चाहिए? लेनी चाहिए। हाँ, हम एकदम स्वस्थ हो। सही बतावे लिया। सही सही। ठीक है, थैंक यू। तो दोस्तों, ये हमारी एसलीपीएस वेलनेस प्राइवेट लिमिटेड की प्रोडक्ट यूज करने की वजह से आज 8 साल की प्रॉब्लम थी, मात्र यहाँ पर 4 महीना इन्होंने प्रोडक्ट को यूज किया था। आज न तो उनको टेबलेट लेने की जरूरत है, जो पिछले मान लो 8 साल की प्रॉब्लम मात्र यहाँ पर 4 महीनों के अंदर ये ठीक हो गई। थैंक यू।